يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله سبحانه وتعالى يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وقال تعالى والفجر وليال عشر وقال سبحانه ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم تمام تعریف اور قسم کی بڑائی اور کبریائی اسے ایک اللہ رب العالمین کے لیے ہے جس اللہ رب العالمین نے ہم سب کو دنیا میں عمل کرنے کے لیے پیدا کیا سبحان اللہ بحمدی سبحان اللہ العظیم صلاۃ والسلام اس کے بعد اللہ کے آخری نبی امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہوں نے 10 ذی الحجہ کے نیک عمل کی فضیلت کو اپنی حدیث مبارک میں بیان فرمایا اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید آج 29 ذی القعدہ 1442 ہجری مطابق 9 جولائی 2021 جس موضوع پر خطبہ ہوا وہ ہے نیکی کی اہمیت اور فائدہ نیکی کی اہمیت اور فائدہ اس موضوع پر خطبہ ہوا آج 29 ذی القعدہ کل کون سی تاریخ ہے کل 30 ہے یا 1 ہے اس کو معلوم بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کل 1 ہے کیسے معلوم کل 1 ہے خواب آیا یا آسمان سے کوئی آواز آئی کہ کل پہلی تاریخ ہے کل یا پرسوں جو ہے لوگوں نے کہا بھائی پرسوں کل کہا لوگوں نے کہ پرسوں پہلی تاریخ ہے کیسے معلوم پرسوں پہلی تاریخ ہے آج 29 ہے یہ تو پکی بات ہے کل 30 ہے یا 1 ہے کون جانتا ہے اللہ جانتا ہے اگر آج چند نظر آئے گا تو کل 1 ہوگی آج چاند نظر نہیں آئے گا تو 30 اس لیے کہ مہینہ 29 یا 30 دن کا ہوتا ہے اور کیسے پتا چلتا ہے کہ مہینہ 29 کا ہے یا 30 کا ہے چاند سے بلکہ تعجب ہوگا انڈیا سے کسی نے کل فون کیا تھا کہ پرسوں سے 1 تاریخ شروع ہو رہی ہے اسے پتا بھائی آپ کو 1 تاریخ ہے چاند دیکھ نظر آئے گا تو کل پہلی تاریخ ہوگی ذوالحجہ چاند اگر نظر نہ آئے تو 30 ہوگی کیلنڈر کا اگر آپ اعتبار کرتے ہیں تو ایک اندازے سے کیلنڈر بنائے جاتے ہیں آگے پیچھے ہوتی ہے تاریخیں پتا ہے رمضان میں یہ معاملہ ہوتا ہے آپ کو پتا ہے 29 رمضان 30 رمضان ایسے ہی ہر مہینہ ہوتا ہے اسلامی مہینہ 29 یا 30 31 تو نہیں ہوتا ہے معلوم ہے تو یہ آپ مت بولیے جس کا آپ کو علم نہ ہو یقین نہ ہو کیا ہمیں یقین ہے کہ کل 1 ہے آج شام کو پتا چلے گا کہ چاند ذوالحجہ کا نظر آیا یا نہیں آیا صحیح ہے نا تو پھر وہ نہ بولیں جس کا ہمیں علم نہ ہو انتظار کریں کیا اللہ کا حکم ہوتا ہے کیا اللہ تبارک و تعالیٰ چاند کو حکم دیتا ہے آج نکلنے کا ذوالحجہ کے چاند نکلے گا تو کل پہلی ہوگی پھر وہ مسئلے ہوں گے جو ناخن بال عمل صالح وغیرہ جو عمل صالح کا تو موضوع ہے آج تو یہ ایک ضروری بات ذہن رکھیں دوسری ضروری بات اگر آج چاند نظر آ جائے تو کل پہلی ہوگی نہ نظر آئے تو کل 30 ہوگی پرسوں پہلی ہوگی پہلی تاریخ سے چاند دیکھنے کے بعد کون سا چاند گھر کا نہیں آسمان میں جو چاند نظر آتا ہے ذوالحجہ کا چاند نظر آنے کے بعد 10 تاریخ کے دن قربانی دینے تک جو لوگ
ईद की कुर्बानी की नीयत रखते हैं उसी हज की ईद की, क्या कहा मैंने बोलो मैंने हज की कुर्बानी की जिसको उदहिया कहते हैं, अफन ईद की कुर्बानी जिसको उदहिया कहते हैं, मन क्योंकि हदीस में लफ्ज है उदही, जो उदहिया का इरादा करे दुल्हिज्जा का चांद नजर आने के बाद 10 तारीख जो ईद का दिन है उस दिन तक अगर किसी की नियत यह हो कि वो कुर्बानी दे ईद की, नाखून बाल निकालना मना है। क्या मालूम हुआ? ईद का एक मसला मालूम हुआ ईद की कुर्बानी से। हाजियों का मसला नहीं है, हज का मसला नहीं है। लोग कंफ्यूज होते हैं कि भाई हज की कुर्बानी हम दे रहे हैं, हज तमत्तो हज इकरार, हज तमत्तो हो रहा है इस साल जी, हज तमत्तो हो रहा है, हज इकरार, हज तमत्तो 7 और 8 को हज तमत्तो भी हो रहा है। तो बहरहाल हज इफराद, हज इकरार, हज तमत्तो इसमें है वो हज की, हज तमत्तो या हज इकरार की जो नीयत रखते हैं जो हज की कुर्बानी वहां देंगे हदी, उनका ये नहीं है मामला कि वो बाल नाखून ना निकाले। वो हज की कुर्बानी है, उसको उर्दू में कुर्बानी कहते हैं, अरबी में उसको हदी कहते हैं, और हदीस शरीफ में जो बाल नाखून निकालना मना है ये उदहिया देने वालों के लिए है, ना के हदी देने वालों के लिए है। समझ में आ गया भाई? अगर हम ईद की कुर्बानी देने की नीयत रखते हैं तो हम बाल नाखून नहीं निकालेंगे, और एक बकरा एक फैमिली की तरफ से काफी है। शायद आइंदा जुमे में इसकी बात आ जाए तफसील के साथ। आइए सुनते हैं नेकी की अहमियत और फायदा। एक ऐसा दिन आने वाला है, अल्लाह अकबर, अज़ीम दिन, बहुत बड़ा दिन, ग्रेट दिन, जिस दिन सारी दुनिया खड़ी रहेगी। जो पहले आकर चले गए वो, जो बाद में पैदा हुए वो, कयामत तक आने वाले तमाम इंसान, सबकी नजरें लगी हुई मैदान में, सब खड़े हुए हैं, बड़ा अजीब सा माहौल है और दिल घबराए हुए हैं, चेहरों पर परेशानी तारी है। एक ऐसा मौकफ, एक ऐसा दिल, एक ऐसा मंजर जो हमें, हम में से हर एक के सामने आने वाला है, जिस दिन हमें से हर शख्स को बुलाया जाएगा। इसको खुतबे में खतीब साहब ने अल्फाज दिया, एक अहम इंटरव्यू के लिए, इंटरव्यू कहा उन्होंने लफ्ज है कि मतलब ये एक अहम मुलाकात जो दुनिया में आपने कभी किसी से नहीं की होगी, और वो मुलाकात किसी मखलूक से नहीं, किसी बशर से नहीं, किसी इंसान से नहीं, बल्कि खालिक इंसान, खालिक जिन, खालिक कौन, खालिक अरब समा, अल्लाह रब्बुल आलमीन से मुलाकात, बुलाया जाएगा अम्मी का नाम लेकर, अब अगर फुलान बिन फुलान, फुलान बिन फुलान, फुलान जो दुनिया में उसका नाम था, बहरहाल बुलाया जाएगा और अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने उसको खड़ा किया जाएगा। वो अल्लाह जो खालिक है, राज़िक है, मालिक है, कवी है, कादिर है, गफूर है, गफ्फार है, रहीम और रहमान है, जिसके हुक्म के बगैर पत्ता भी नहीं गिर रही था, जिसके हुक्म की इजाजत है, इजाजत के बगैर पत्ता भी नहीं गिरता, पूरे कौन में, पूरी कायनात में कुछ कुछ भी नहीं होता उसकी इजाजत के बगैर। आसमान उसका आसमान की, हर चीज उसकी, जमीन उसकी जमीन की, हर चीज उसकी, हर चीज का मालिक उसके सामने बुलाया जाएगा। जैसा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस शरीफ में खबर दी, वहां इंसान जब जाएगा अल्लाह के पास, अपने माल और दौलत को लेकर नहीं जाएगा, अपने घर वालों को लेकर नहीं जाएगा अल्लाह के पास, जब अल्लाह ताला बात करेगा उससे, जब बात करने के लिए बुलाया जाएगा, तो वहां अपनी दुनिया, अपनी प्रॉपर्टी, अपनी दुनियावी उमूर को लेकर नहीं आएगा, वहां तन्हा आएगा। अल्लाह ने खबर दी, फरमाया वलकद जिक्तुमूना फुरादा कमा खलकनाकुम अव्वल मर्रा وَتَرَكْتُمْ مَا خَوَّلْنَاكُمْ وَرَاءَ ظُهُورِكُمْ, اور تم سب ہمارے پاس تنہا تنہا
तुम सब हमारे पास तन्हा तन्हा आओगे जैसे हमने तुमको तन्हा पैदा किया पहली बार, और जो कुछ हमने तुम्हें नवाजा नेमतें दी वो सब पीठ पीछे छोड़कर आओगे। सारी दुनिया की नेमतें छोड़कर अकेला अल्लाह के पास इंसान जाएगा, बड़ा अजीब मामला होगा। भाई कहाँ होंगे, अम्मी अब्बू किधर, दोस्त सहबाब किधर? कुरान कहता है, अल्लाह ताला फरमाता है, यौम यफिर्रु अल-मर्उ मिन अखीह व उम्मिही व अबीह व साहिबतिही व बनीह लिकुल इम्रिइन मिनहुम यौमइज़िन शअनुन। वो एक ऐसा दिन होगा जिस दिन भाई इंसान अपने भाई से भाग जाएगा। वो भाई जो सपोर्ट करता था दुनिया में, हेल्प करता था, हर मुश्किल घड़ी में खड़ा होता था, स्टैंड लेता था, भाग जाएगा भाई। वो उम्मी ही वह अभी, और उसकी माँ, उसके बाप, अम्मी अब्बा सब भाग जाए। और साहिबति ही वह बनी, इंसान अपनी बीवी बच्चों से भी जिनके लिए कुर्बानियां देता है दुनिया में उनसे भी भाग जाएगा। उस दिन हर एक के साथ एक मामला होगा जो उसको बिजी कर देगा, ना उसको अम्मा अब्बा बेटा बीवी भाई किसी की कोई, सिर्फ अपनी पड़ी होगी जिसको दूसरे हदीसों में बयान किया गया, नफसी नफसी, मेरा नफ्स मेरा नफ्स। इसी अल्लाह ताला कुरान में कहता है, या अय्युहल लज़ीना आमनू, ऐ वो लोगों जो ईमान लाए, कू अनफुसकुम, अपनी जानों को, कू अनफुसकुम वा अहलीकुम नार, अपनी जानों को और अपने घर वालों की जानों को जहन्नम की आग से बचा लो। तो मामला क्या होगा साहब, ये अजीम मौकफ होगा, कयामत के दिन अजीम मशहद अल्लाह के सामने खड़ा किया जाएगा अकेले, अल्लाह रब्बुल आलमीन उससे बात करेगा। सुनिए क्या होगा फिर, आइए हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मौकफ की जो खबर दी है वो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारक से सुनते हैं। ما منكم احد الا سيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان, تم میں سے کوئی شخص ایسا نہیں ہوگا جس سے قیامت کے دن اللہ بات نہ کرے, مطلب ہر انسان سے تم میں سے ہر شخص سے اللہ تعالی بات کرے گا, اور اللہ کے درمیان اور تمہارے درمیان کوئی ٹرانسلیٹر نہیں ہوگا, اللہ کی بات کو سمجھانے والا ترجمہ کرنے والا کوئی نہیں ہوگا, اللہ ہوگا, اللہ آپ کے سامنے اور آپ ہوں بس۔ کیوں ہوگا یہ, کیا ہے آگے کی بات سنیں۔ فَيَنْظُرْ أَيْمَنَ مِنْهُ فَلَا يَرَى إِلَّا مَا قَدَّمَ مِنْ يَدَيْهِ وَيَنْظُرْ أَشْهَمَ مِنْهُ فَلَا يَرَى إِلَّا مَا قَدَّمَ, دائیں نظر پڑے گی, سامنے اللہ ہوگا نا, دائیں دیکھے گا تو صرف اپنا عمل نظر آئے گا جو دنیا میں اس نے کیا, لیفٹ سائڈ دیکھے گا, بائیں دیکھے گا تو صرف اس کو اپنا عمل نظر آئے گا جو اس نے کیا۔ وَيَنْظُرُ بَيْنَ يَدَيْهِ فَلَا يَرَى إِلَّا النَّارَ, اور آگے کی طرف اس کی نظر پڑے گی تو سوائے جہنم کی آگ کے کوئی چیز نظر آئے۔ پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ خبر دینے کے بعد, چونکہ بڑے رحم دل تھے اپنی امت کے لیے, بڑے خیر خواہ تھے, فرمایا فَاتَّقُوا النَّارَ وَلَوْ بِشِقِّ ثَمَرَةٍ, بچو جہنم کی آگ سے اگرچہ ایک کھجور کے شق کو بھی صدقہ کرتے ہوئے, یعنی معمولی سی چیز بھی اللہ کے راستے میں صدقہ کر کے اگر تم اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا سکتے ہو تو بچا لو۔ حدیث مکمل ہوئی, معلوم ہوا قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کھڑا کیا جائے گا, اور انسان آگے دائیں بائیں اس کو صرف اپنے اعمال جو دنیا میں اس نے کیے ہیں وہ نظر آئیں گے, اور جہنم کی آگ آگے نظر آئے گی۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تم جہنم کی آگ سے بچو جیسے بھی ہو سکتا, جو کر سکتے ہو کرو دنیا میں, اور جہنم سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ اس حدیث میں جو اللہ تعالیٰ کی بات کا ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر انسان سے بات کرے گا, اور ایک روایت ہے جو اس کی وضاحت کرتی ہے, اس روایت میں ہے کہ اللہ تعالیٰ بندے کو بلا کر جب بات کرے گا تو اس کو اس کے اعمال یاد دلائے گا, دیکھ یہ تو نے کیا, دیکھ یہ تو نے کیا, یہ تو نے کیا, یہ تو نے کیا, اعتراف کروائے گا اللہ تعالیٰ بندے سے۔ اللہ کہے گا سب یہ میرا ہی عمل ہے, یہ بھی میرا ہی, یہ میری کرتوت ہیں, یہ میری حرکتیں ہیں, یہ میرے ہی اعمال ہیں سارے۔ تو اپنے سارے اعمال کا اعتراف کرے گا, اللہ عز و جل اس سے اعتراف کروائے گا, یہ بھی روایتیں موجود ہیں۔ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے, یہ تو سب کے ساتھ ہونے والا ہے معاملہ,
अब उस जहन्नम की आग से जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बचने का हुक्म दिया, दूर रहने की ताकीद फरमाई और बताया कि अगर खजूर की गुठली को अल्लाह के रास्ते में, खजूर का टुकड़ा अल्लाह के रास्ते में खर्च करके अपने आप को बचा सकते हो जहन्नम की आग से तो बचा लो। इसका मतलब इंसान को वहां सिर्फ उसका अमल ही बचा सकता है। बात यह समझ में आई, खुलासा कर रहा हूं, सिर्फ अमल ही है जो दुनिया में उसने किया, उसका माल उसको नहीं बचाएगा, माँ बाप नहीं बचाएंगे, बीवी बच्चे नहीं बचाएंगे, वो तो बता दिया मैंने, आएगा भागेगा इंसान, बीवी बच्चे भाई दोस्त अहबाब खानदान हर चीज से भागेगा। अगर कोई चीज उस दिन फायदा देगी तो उसका अमल होगा, उसका अमल होगा, सिर्फ अमल होगा। इसीलिए अल्लाह ताला बयान फरमाता है فَمَنْ يَعْمَلُ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلُ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ। ذرے کے برابر بھی کوئی انسان عمل کرے گا تو قیامت کے دن وہ اس کو دیکھے گا، ذرے کے برابر بھی اچھا عمل کوئی کرے گا تو قیامت کے دن وہ اس کو دیکھے گا، اور ذرے کے برابر بھی اگر کوئی برا عمل کرے گا تو اس کو دیکھے گا، کیا مطلب دیکھے گا؟ اس کے سامنے وہ چیز آنے کا۔ ذرہ کہتے ہیں وہ چیز جو نظر نہیں آئے، یعنی اچھا ایک چھوٹا سا کام آپ نے کیا اس کا بدلہ وہاں آپ کو ملے گا اور اس سے آپ کو فائدہ ہوگا۔ نیکی کی اہمیت اس سے سمجھ میں آئی، اگر ایک چھوٹی سی بھی نیکی آپ نے کی، مثال ایک آیت آپ نے پڑھی وہ آیت آپ کو فائدہ دے گی، ایک دعا آپ نے کی، ایک اچھی بات آپ نے کسی سے کی، ایک پتھر جو راستے میں تھا جو اس سے تکلیف ہو سکتی تھی مسلمان بھائیوں کو چلنے والے، آپ نے اسے پتھر کو ہٹا دیا، ایک نصیحت کسی کو کی، ایک مرتبہ دعا کے یہ ہاتھ اٹھا دیا آپ نے، ایک مرتبہ استغفار کہا آپ نے، دو رکعت آپ نے پڑھ لی، کسی بیمار کی تیمارداری ایک مرتبہ آپ نے کر لی، کسی کو دینی مشورہ آپ نے دیا، کوئی علمی مجلس میں علمی درس میں ایک مرتبہ آپ بیٹھے، آپ نے والدین کے ساتھ ایک اچھی خدمت کی یا ایک اچھا کام کیا، ہر ایک چھوٹی سی چھوٹی نیکی یا بڑی سے بڑی نیکی پھر قیامت کے دن آپ کو فائدہ دے گی۔ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ۔ اور ایک برائی بھی آپ نے کی، ایک گالی دے دی تھی، ایک مرتبہ جھوٹ بولا تھا، ایک مرتبہ برائی کی تھی، یہ بھی کل قیامت کے دن آپ کے سامنے آنے والی۔ نیکی کی اہمیت، اس کا فائدہ آپ کو پتا ہے کیا ہے؟ سنیے آیت، فمن ثقلت موازینہ فاولئک هم المفلحون ومن خفت موازینہ فاولئک الذین خسروا انفسهم فی جہنم خالدون۔ جس کی نیکیوں کا پلڑا، ترازو کے دو پلڑے ہوتے ہیں، ترازو کے دو پلڑے ہوتے ہیں، نیکیوں کا پلڑا کسی کا بھاری ہو گیا، ہیوی ہو گیا، وزندار ہو گیا، فاولئک هم المفلحون، وہی لوگ فلاح پانے والے، کامیاب ہونے والے، مطلب جہنم سے بچا دیے جائیں گے، جنت میں داخل کر دیے جائیں گے۔ اور من خفت موازینہ، اور جس کی نیکیوں کا پڑھنا، نیکی کا فائدہ، نیکی کی اہمیت سنی، اور من خفت موازینہ، جس کی نیکیوں کا پڑھنا ہلکا ہو گیا، ایک وہ جس کا بھاری ہو گیا کامیاب، ایک وہ انسان جس کی نیکیوں کا پڑھنا ہلکا ہو گیا، فَأُولَٰئِكَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انہوں نے اپنے جانوں کا خسارہ کیا، اپنے نفسوں کے ساتھ دھوکہ کیا، یا کہ اپنے نفسوں کا خسارہ کیا، فی جہنم خالدون، جہنم میں ہمیشہ رہیں گے۔ ایک آیت بھی آپ کو جہنم سے بچا سکتی ہے، ایک نیکی بھی، جیسے قیامت کے دن نیکیاں اور برائیوں کو تولا جائے گا، نیکیوں کو اور برائیوں کو تولا جائے گا۔ بھاری ہونے کا مطلب کیا ہے سمجھتے ہیں آپ؟ بازار جاتے ہیں، چیزیں لیتے ہیں آپ، ٹماٹر لیتے ہیں، آلو لیتے ہیں، پیاز لیتے ہیں، ایک بھی زیادہ ہوتا ہے تو ادھر چھپ جائے گا، ایک دیکھا ہوگا نا آپ نے، کبھی جا کے چیک کریں آپ، یا آج ہی جائیں سبزی لیں ترکاری لیں، سمجھ میں آئے گی بات۔ آپ کو ایک کلو چاہیے وہ رکھے گا ادھر باہر، ایک کلو کا ادھر، ایک کلو ٹماٹر توڑ رہا ہے، کبھی کبھی ایک ٹماٹر زیادہ ہوتا ہے وہ نیچے ہو جاتا ہے، نکالو تو برابر ہوتا، اب آپ کو ایک کلو اس کو دینا، ایک ٹماٹر، ایک پیس آف ٹومیٹو، چکا بھی سکتا ہے اٹھا بھی سکتا ہے، سمجھ میں آ رہی نا بات؟ ایک نیکی زیادہ ہو جائے جنت، کامیابی، کم ہو جائے جہنم۔ اب ایک نیکی کیا ہے؟ ایک آیت، تو میں نے کہا ایک آیت بھی نیکی ہے، ایک اچھی بات بھی نیکی ہے، میں نے جو بھی مثال، نیکی بہت ہے، نیکی کے دروازے اوپن ہیں بھائی، کھلے ہوئے ہیں، اور کل یا پرسوں سے اللہ نے چاہا تو وہ ایام عشر ذی الحجہ آ رہے ہیں، اسی مناسبت سے یہ بات، یہ مقدمہ تھا اصل اس اصل موضوع کے لیے کہ بھائی
नेकियों का एक जबरदस्त मौका मिल रहा है, बहुत अच्छा चांस, जिसको मैंने माजी में दुरुस्त में गोल्डन चांस कहा था। 10 दिन, इन 10 दिनों में किया गया नेक अमल अल्लाह के नजदीक साल भर की नेकियों से ज्यादा अहम है, फायदेमंद है, हत्ता कि अल्लाह के रास्ते में जिहाद से। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस शरीफ में खबर दी है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस शरीफ में खबर दी है जो आगे आ रही है, तो उसका कितना बड़ा फायदा इंसान को। तो नेकियां इंसान करते रहे करते रहे, और ऐसे मौके आए कि छोड़ना नहीं मिलते, जितनी नेकी कर सकते हैं आप कीजिए, क्योंकि यही नेकी है जो आपका फायदा। जैसे मतलब जितनी दौलत कमानी है कमाओ बोलते हैं ना, जितना माल कमाना है कमाओ, तो वैसे नहीं बोलना, जितनी नेकी करनी है करो, उससे सबसे ज्यादा फायदा होने वाला है। दौलत को छोड़ के जाएंगे वारिसिन के लिए, बीवी बच्चों के लिए, अपने अजीज व अकारिब के लिए, वारिसिन के लिए छोड़ के जाएंगे। दुनिया की तमाम चीजें आपको छोड़नी है, खबर में आपके साथ कफन जो पहने हुए होंगे, खबर में जो जाएगी चीज आपके साथ, वो आपका अमल होगा। बस ज्यादा लेके जाना है ज्यादा लेके जाइए, कम लेके जाना है कम लेके जाइए, आपका मतलब आपकी चॉइस। इन्ना जैसे कुरान में अल्लाह इन्ना हदे ना उन्नज दे, हमने दोनों रास्ते दिखा दिए, इम्मा शाकिर हो इम्मा कहो, जैसे करना है करो, जो ज्यादा ले जाना है ज्यादा ले जाओ, कम ले जाना है कम ले जाओ, नेकी को लेके जाएंगे साथ। तराजू होगा क़यामत के दिन, अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला बयान फरमाता है, वनाबा अल मवाज़ीन अल क़िस्त लियौम अल क़ियामा, क़यामत के दिन इंसाफ के तराजू हम रखेंगे, फला तुज़लमु नफ्सुन शैआ, किसी नफ्स पर जर्रा बराबर ज़ुल्म नहीं किया जाएगा, व इन काना मिसकालु हब्बतिन मिन खर्दलिन अतैना बिहा व कफ़ा बिना हासिबीन। राई मालूम है, राई राई के दाने के बराबर भी कोई नेकी होगी कोई बुराई होगी, हम उसको लेकर आगे को लेंगे, उसका भी वजन किया जाएगा, राई के दाने के बराबर भी, वकफा बिना हासिबी, और हम काफी है बंदों का हिसाब देने के लिए, हिसाब होगा। राई के दाने के बराबर भी अगर कोई चीज किसी ने की होगी उसको भी तोला जाएगा, ताकि उसका भी बदला मिले, अच्छा तो अच्छा बुरा तो बुरा, नेकी तो खैर पति तो बुरा शर और परेशानी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं नेकी के बड़े फायदे हैं, इससे हमें मालूम हुआ नेकी के फायदे, नेकी एक भी आपको जन्नत में ले जा सकती है, अगर वो ज्यादा हो जाए वज़न कर दे आपकी नेकी के पड़ने, और ये नेकी के फायदा। इसी तरीके से नेकी की वजह से कयामत के दिन जन्नत में दर्जात की बुलंदी होती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, وَإِنَّكَ لَن تَعْمَلَ عَمَلًا تُرِيدُ بِهِ وَجْهَ اللَّهِ إِلَّا ازددت به رفعة ودرجة، نے فرمایا تم جو بھی نیکی کرتے ہو اللہ کو خوش کرنے کی، کیونکہ نیکی حقیقت میں وہی ہے جو اللہ کو خوش کرنے کے لیے کی جائے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر اخلاص اور اتباع ہے تو وہ نیکی ہے، شرک نیکی ہے، سوال جواب شرک نیکی ہے، قبر پر سجدہ کرنا نیکی ہے نہیں، یہ تو گناہ بڑا گناہ ہے، کیوں آپ سجدہ ضرور کر رہے ہیں، اللہ کو کریں گے تو نیکی ہوگی، کیونکہ اللہ کا حکم ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے، یہی سجدہ قبر پر کیا جائے تو یہ بہت بڑا گناہ ہو جائے گا، اس کا تو نقصان ہوگا، فائدہ کیا ہوگا، بدعت کا نقصان ہوتا ہے، تو نیکی کا مطلب جو خالص اللہ کے لیے کیا جائے کام، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہو۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدے اللہ کو کرنے کا حکم دیا غیر اللہ کو نہیں، اور اللہ نے بھی یہی کہا لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهم، سورج چاند کو سجدہ نہ کرو اس اللہ کو سجدہ کرو جس نے سورج اور چاند کو پیدا کیا۔ تو یہ ذہن میں رکھتے ہوئے بات کو سنو، نیکی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کچھ بھی کام کریں دین کا نام لے کر، نہیں، دو چیزوں کا خیال کرنا ہوگا، اللہ کے لیے ہے اللہ کو راضی کرنے کے لیے خوش کرنے کے لیے یا نہیں، ایک نمبر دو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے ہٹ کر ہے، دو چیزیں ہیں، نیکی ہے، نیکی ہے فائدہ ہے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن بیان فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ قرآن میں بیان فرماتا ہے جو قیامت کے دن آدمی کا افسوس ہوگا، دیکھیے ایک اور ایک آیت دیکھیے، سبحان اللہ، وَجِيءَ يَوْمَئِذٍ بِجَهَنَّمَ يَوْمَئِذٍ يَتَذَكَّرُ الْإِنسَانُ وَأَنَّى لَهُ الذِّكْرَى يَقُولُ يَا لَيْتَنِي قَدَّمْتُ لِحَيَاتِي۔ یہ ابھی جو بات یہاں بیان کی جا رہی ہے اور سنیے کیا اللہ تعالیٰ بیان فرماتا ہے، قیامت کے دن جہنم کو لایا جائے گا، جہنم اس کی تفصیل حدیثوں میں ہے، کیسے
फरिश्ते उसको घसीट कर जहन्नम को मोटी मोटी बड़ी बड़ी जंजीरों से, कितनी जंजीरें होंगी, लाएंगे। जब जहन्नम को लाया जाएगा कयामत के दिन, इंसान नसीहत हासिल करेगा, सबक हासिल करेगा, उस दिन समझने समझेगा, लेकिन उस दिन समझने का कोई फायदा होगा? उस दिन नसीहत का फायदा होगा नहीं। यकूल क्या कहेगा? या लैतनी, हाय काश। ऐसा ना हो कि हम कहेंगे क्या कहेगा बंदा? वो जिसने सुस्ती काहली से काम लिया, नेकी को कर सकता था कि नहीं किया, दस दिन हज आए फिर भी लापरवाही की, मौका मिला सुना लेकिन अमल नहीं किया, वो कहेगा अफसोस करते हुए, या लैतनी, हाय काश के, कद्दम तुले हयाती, मैंने अपनी लाइफ के लिए कुछ किया होता, इस जिंदगी के कुछ किया होता। क्या मतलब कुछ किया? कुछ नेक अमल किया होता। वो वहां कहेगा, अच्छा वहां करने के बाद उसको मौका मिलेगा? नहीं, जो मौका है यही है, आंख बंद होने से पहले, सांस खत्म होने से पहले, मरने से पहले। अगर नहीं करेगा आदमी, वहां अफसोस करेगा, जो यहां इस आयत में बयान किया। या लैत कहेगा, हाय काश कि मैंने अपनी जिंदगी के लिए कुछ किया होता। अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु, सुनिए हदीस, अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुजर एक आदमी की कब्र के पास से हुआ। किसी इंसान की कब्र थी, किसी मुसलमान की, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से गुजरे, वह यशूर ही नहीं, नबी सल्लम गुजरते हुए इशारा कर रहे थे उस कब्र की तरफ और फरमा रहे थे, रकअतान खफीफतान मिम्मा तहकिरून व तनफिलून यज़ीदुहुमा हादा फी अमलिक अहब्ब इलैहि मिन बकियत दुनियाकुम। सुनो साथियों, दो रकातें जिसको तुम मामूली समझते हो, दो रकात नमाज, हल्की सी दो रकात नमाज, इसके अमल को जो बढ़ाए बढ़ा सकती है इस कब्र वाले के, इसके नजदीक तुम्हारी दुनिया की तमाम चीजों से ज्यादा प्यारी और महबूब है। क्या समझ में बात? कि दुनिया दुनिया की तमाम चीजों से बढ़कर में कमल है। आदमी कब्र में चला गया, हदीस को समझाने के लिए जो मिसाल खुदे में दीगे में बताऊं, अगर उस आदमी को निकाला जाए कब्र में से, तो नहीं हो सकता है मिसाल, हाँ भाई ये पूरी दुनिया ले लो, दौलत, महल्लात, बीवी, बच्चे, दोस्त, खाने पीने की अशिया, हर चीज ले लो, या दो रकात नमाज पढ़ लो, क्या करेगा? दो चॉइस उसका, या ये ले लो या दो मिनट का टाइम है दो रकात नमाज पढ़ लो, दो रकात नमाज पढ़ेगा, उसको मालूम है कब्र में नमाज की का नमाज ही फायदा दे दिया, यानी नेकी का फायदा होता है, उसको पता है, वो दुनिया नहीं चाहेगा, वो चाहेगा कि मैं दो रकात पढ़कर चला जाऊं ताकि इसका फायदा मुझे कब्र में मिल जाए। ये मफहूम है, ये मिसाल दी गई है उस हदीस से जो भी आपने थोड़ी देर पहले सुना। तो बहरहाल इससे ये चीज मालूम होती है, और हदीसों में इस बात की खबर भी दी गई है कि इंसान को जब कब्र में दाखिल किया जाता है तो उसका नेक अमल जो दुनिया में वो करता था, चाहे वो दस दिलहजा में किया हो या आम जिंदगी में किया हो, उसने साल के आम अयाम में, तो ये नेक अमल कब्र में उसके खुशबू लगाया हुआ एक हसीन जमील चेहरे वाले इंसान की शक्ल में आएगा, नेक अमल अच्छी शक्ल में आएगा, खुशबूदार अच्छी प्यारी शक्ल में आएगा। बंदा कहेगा कब्र में, कौन हो तुम, कितने प्यारे हो, कितनी अच्छी खुशबू महका रही है, वो कहेगा आना आमरु का सवाल है, तो तुम्हारा नहीं खबर। इसी तरीके से जो आदमी दुनिया में बुराइयां करेगा, गुनाह करेगा, तो बदशकल बदबूदार कैफियत में जो है उसका बुरा अमल उसके सामने आने वाला है, लिहाजा इंसान देखे के कब्र में उसको किस चीज का मुकाबला करना है या क्या चीज उसको देखनी है, अच्छी या बुरी। अल्लाह ताला फरमाता है, वलो अल्लाह ताला फरमाता है, इन्नल हसनात युज़हिबन सय्यिआत ذلك ذكر للذاكرين। नेकी का एक बहुत बड़ा फायदा यह भी होता है इंसान को कि नेकी की वजह से इंसान के गुनाह धुल दिए जाते हैं, नेकी की वजह से इंसान के गुनाह माफ कर दिए जाते हैं, जैसा कि शायद अल्लाह ताला ने खबर दी, यकीनन नेकियां गुनाहों को मिटा देती हैं। ये नसीहत है उन लोगों के लिए जो नसीहत हासिल कर सकते हैं। और नेकी का एक और एक बहुत बड़ा फायदा आज तो जरूरी है बोलना, लोग जो है परेशान है लाइफ में, प्रॉब्लम्स हैं, टेंशन है, सुकून की जिंदगी नहीं है, जिंदगी परेशान हो गई है बहुत, ठीक है, तरह तरह की परेशानियों का जिक्र करते हैं, और डिप्रेशन है बहुत सारे लड़कों को, लड़कियों को, ठीक है, डिप्रेशन एक बड़ी बीमारी लगी हुई है, लोगों
लड़कियां लड़के लड़कियां नहीं मर्द औरतें भी, क्या हुआ डिप्रेशन, क्या हुआ डिप्रेशन, क्या हुआ डिप्रेशन, क्यों डिप्रेशन, लाइफ प्रॉब्लम है, परेशान है, भाइयों के मसले अलग है, बहनों के मसले अलग है, शौहर का मसला अलग है, बीवी के मसले अलग है, ससुराल के मसले अलग है, कारोबारी मसले, डिप्रेशन डिप्रेशन डिप्रेशन, टेंशन, ब्लड प्रेशर हाई हो रहा, शुगर नहीं थी शुगर आ गई, बीमारी नहीं थी बीमारी आ गई, परेशानी बहुत कुछ है। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है नेकी का फायदा देखिए, ये सारी चीजें खत्म हो जाएंगी अगर नेकियां की जाएं जी। अल्लाह ताला फरमाता है मन अमिल सालिहन सालिहन मिन ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياه طيبه ولنجزينه اجرهم باحسن ما كانوا يعملون। जो इंसान मर्द हो या औरत हो नेकी करेगा ईमान की हालत में, अल्लाह का वादा है हम उसको प्यारी अच्छी बेहतरीन जिंदगी दुनिया में देंगे जो हर किस्म के परेशानियों से दूर रहे, और कयामत के दिन ये तो दुनिया में अच्छी जिंदगी अल्लाह अता करेगा नेकियों से, कयामत के दिन उनकी नेकियों का उससे ज्यादा अच्छा बदला दिया जाएगा। एक किया 10, एक किया 700, 10 दिनों में किया बहुत ज्यादा, 10 ज़िलहिज्जा में किया। तो ये नेकी का एक बहुत बड़ा फायदा है कि दुनिया अल्लाह कहता है हयातन तय्यिबा प्यारी जिंदगी, अच्छी जिंदगी, अमन अमान की जिंदगी, सुकून की जिंदगी जो सब चाहते हैं, ये नेकियों से हासिल हो सकती है, ये नेकियों का बहुत बड़ा फायदा है। इसी तरीके से एक और एक बड़ा फायदा मालूम है आपको, फायदे ही फायदे हैं, चंद फवायद बयान किए गए हैं नुसूस की रोशनी। अल्लाह ताला क्या करता है पता है, अल्लाह के महबूब बंदे बन जाते हैं और अल्लाह तबारक व तआला लोगों के दिलों में उसकी मोहब्बत पैदा करता है। इसकी जो इंसान नेकी करता है, आदमी लोगों के दिल में अपनी जगह बनाने के लिए क्या क्या करता है, खिलाता है पिलाता है, खुश करता है, वो करता है ये करता है, क्यों, लोग मुझे चाहें, लोग मुझसे मोहब्बत करें, लोग मुझे अच्छा समझें, लोग मुझसे प्यार करें, चाहते हैं ना लोग, इसके लिए क्या क्या करते हैं लोग पता है। कुरान क्या है सुनिए, अल्लाह ताला फरमाता है इन्नल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहात सयजअलु लहुमुर्रहमानु वुद्दा, यकीनन जो लोग ईमान लेकर आए, ईमान भी नेक अमल है, सबसे बड़ा नेक अमल है, वअमिलुस्सालिहात ईमान लाने के बाद अच्छे काम किए यानी नेकियां किए, ईमान और अमल सालेह, अल्लाह ताला फरमाता है अल्लाह इनके लिए मोहब्बत पैदा कर देगा। सूरह मरियम क्या है, अल्लाह इनके लिए लोगों के दिलों में, मखलूक की दिलों में मोहब्बत पैदा करेगा, किन के लिए, मोमिनों के लिए, किन के लिए, वो मोमिनीन जो नेक अमल करते हैं। इसी तरीके से नेकी से जमीन मिलती है जी, जमीन मिल जाए अल्लाह, और दीन का गलबा होता है जमीन का, और पीसफुल लाइफ हासिल होती है। तीनों बातें एक आयत में बयान की, जमीन जमीन दो, जमीन दो, हमारा झगड़ा इनसे खाली जमीन से, जमीन दे दो खलास, ब्रदर ब्रदर भाई भाई मिले, सर समझ रहे आता हूँ या नहीं समझ रहे, समझ रहे नहीं समझ रहे, नहीं समझ रहे और से सुनेंगे तो समझेंगे इंशाल्लाह। जमीन के लिए झगड़े होते हैं, जमीन का क्या मामला है, आपको जमीन चाहिए, देखिए जमीन कमा निकलता है, आप नेकी करो अल्लाह जमीन देगा, अल्लाह ने जमीन दी थी ना, कितने साल दे दी, 700 800 900 कितने साल, क्या की नेकी, नेकी है ले लिए, अब हद मार रहे परेशान कर रहे, इधर से मारो उधर से मार रहे, कितने साल थी जमीन आपके पास, आपने ईमान को शिर्क से बदल दिया, नेकी को बदी से तब्दील कर दिया, जमीन अल्लाह ने उठाकर गैर के हाथ में दे दी, अब परेशान, अब परेशान। सुनिए अल्लाह ताला क्या फरमाता है, अल्लाह का वादा है हम लोगों के लिए, जो ये आयत का तर्जुमा वादा अल्लाह الذين امنوا منكم وعملوا الصالحات, जो लोग ईमान लाए और नेक अमल किए उनके लिए अल्लाह का वादा है कि जमीन की खिलाफत उनको अल्लाह ताला देगा, इन्हें जमीन के मालिक उनको बनाएगा, जैसे इससे पहले लोगों को अल्लाह ने बनाया था, और जमीन में उनके दीन को जिस दीन से अल्लाह राजी हो गया और उसको साबित कर देगा, वो दीन गालिब रहेगा, और उनके खौफ को जो डर है ये मार देंगे, इधर से मार देंगे, ट्रैवलिंग कर रहे परेशानी हो रही, गांव से गांव जा रहे, शहर से जा रहे, स्टेट से स्टेट जा रहे, परेशान हो रहे, डर रहे, वो मार देगा ये मार देगा, ऐसे करेंगे वैसे करेंगे, डर नाम लेने से डर रहे, अपना अपनी अपनी हकीकत बताने से डर रहे हैं, सारा डर अल्लाह ताला खत्म कर देगा, बशर्ते के मेरी इबादत करें, मेरे साथ किसी को शरीक ना करें, तौहीद की जिंदगी गुजारें, शिर्क से बचें, नेकी करते रहें, नेकी करिए, तीन नेकी के तीन बड़े बड़े कबीर साहिब में अल्लाह ताला ने बयान किया, बात समझ में आ गई हो, अब भी मौका, ये वादा पहले था अपनी है, कयामत तक अल्लाह ताला का वादा, लिहाजा मुसलमान अल्लाह से डरेंगे, नेकी करेंगे, शिर्क से तौबा करेंगे, नेक अमल करेंगे, शिर्क और उसके अलावा गुनाहों से अपनी जिंदगी को बचाएंगे, ये तीन बड़े बड़े फायदे, जमीन मिल जाए, दीन का गलबा होगा, और खौफ अमन में इसमें चीज हो जाएगा।
इसी तरीके से और एक और एक आयत है जिसमें अल्लाह ने बयान फरमाया वो मा तुकद्दिमु लि अन्फुसिकुम मिन खैरिन तजिदुहु इंदल्लाह अजरन वस्तग़फिरुल्लाह इन्नल्लाहा गफूरुर रहीम। तुम जो भी खैर का काम नेकी का काम कर रहे हो ये याद रखना कि अल्लाह के पास सब महफूज है, इसका बेहतरीन बदला तुम्हें अल्लाह ताला के यहाँ मिलेगा और अल्लाह से माफ़ी मांगते रहो, अल्लाह ताला बख्शने वाला और रहम करने वाला है। नेकी का ये सब बातें क्यों बताई जा रही है? साहब ने कहा कि ये पहले खुद देखो जुम्मत आपके सामने ये नेकी की अहमियत और जरूरत आप आज क्यों बता रहे हैं? आज इसलिए बता रहे हैं क्योंकि दिलकादा है, चांद नजर आ जाए तो कल एक होगी वरना परसों एक होगी, तो परसों और उसके बाद या कल उसके बाद 10 दिन, ये वो 10 दिन हैं जिन 10 दिनों की अल्लाह ताला ने कसम खाई है। और अल्लाह अजीम है और अजीम चीज की ही कसम खाता है, अल्लाह बड़ा है, किसी बड़े फायदे वाली चीज ही की अपने बंदों के लिए कसम खाकर बताता है जो फायदे उसने इस चीज में रखे हैं। अल्लाह ने फरमाया वल फजर वलयाल अशर, कसम है फजर की, कसम है दस रातों की, जिससे मुराद जैसे कि सही तफसीर है अशर ज़िलहिज्जा है, पहली ज़िलहिज्जा से लेकर 10 ज़िलहिज्जा तक ये 10 दिन अल्लाह ताला ने इसकी कसम खाई है। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जैसा कि सही मशहूर हदीस है जो हर साल आप सुनते हैं इस मौके पर, मां मिन अय्याम العمل الصالح فيها احب الى الله من هذه الايام يعني ايام العشر قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله قال ولا الجهاد في سبيل الله الا رجل خرج بنفسه وماله ولم يرجع من ذلك بشيء الحديث وكما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایا سنو ان 10 دنوں کا نکاح کون سے 10 دن فرسٹ ذی الحجہ سے 10th ذی الحجہ ٹھیک ہے جو بہت بڑے دن آ رہے ہیں دنیا کے جتنے ڈیز ہیں سال کے साल के लिए पूरी दुनिया के उसमें सबसे अफजल अल्लाह अल्लाह के रसूल फरमाते हैं इन 10 दिनों का नेक अमल अल्लाह ताला के नजदीक बाकी दिनों के अमल से ज्यादा प्यारा, ज्यादा अच्छा, ज्यादा महबूब है। जब सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हु उनको मालूम था कि सबसे अफजल तो जिहाद है, अमल तो जिहाद में निकलने से भी ज्यादा अफजल है इन 10 दिनों में नेक अमल करना, घर में रहकर या मस्जिद अपने शहर बस्ती में रहकर। तो आपने सामने फरमाया हाँ जिहाद से भी अफजल है सिवाय उस इंसान के जो निकल चुका है पहले और वापस नहीं आया, जो निकल गया है तो वो तो अफजल काम करने के लिए निकल चुका है, लेकिन अगर कोई निकलना चाहता है इन 10 दिनों में तो निकलने से ज्यादा अफजल है कि हालांकि वो भी निकमल है वो घर में या अपने इलाके में बैठकर जो है निकमल है। तो इससे निकमल की अहमियत या निकमल का फायदा इन 10 दिनों का हमें मालूम होता है। 10 दिन ज्यादा नहीं है, 2 हफ्तों में नहीं कहते दिन ऐसे खत्म हो रहे हैं, दिन कम है, अमल सालेह का नेकी का फायदा बहुत ज्यादा है, नेकी का फायदा बहुत ज्यादा है इन 10 दिनों में। लिहाजा बहुत शानदार मौसम, बहुत कामयाब मौसम, कामयाबी का रास्ता दिखाने के लिए आ रहा है वो मौसम, फर्स्ट ज़िलहिज्जा से 10 ज़िलहिज्जा तक एक बहुत अच्छा चांस है, बहुत अच्छा मौका है। चांस मौके का फायदा उठाते हैं अक्लमंद, इसकी मिसाल हज में जो है बुकिंग का मसला था, जिन्होंने सीट पकड़ी उनको सीट मिल गई, जिन्होंने सीट नहीं पकड़ी उनसे सीट चली, सही है। ऐसे और बाद एक वो दिया जाता है भाई जैसे अभी गानों में चल रहा था जायका का, पता नहीं आज है नहीं है परसों का 72-70 लाया इसलिए बोल रहा हूँ भाई भी लाया 72 में 10 किलो का थैला बाहर आ रहा वहाँ 60 कितने में सोचा 64 तकरीबन ऐसे 63 में मिला 11 रियाल का फायदा एक थैले के पीछे, ऑफर बोलते हैं उसको मिसाल दोनों ऑफर हो गया, अरे ऑफर है कितने दिन तक है 3 दिन तक है, 3 दिन में जाइए चावल ले लीजिए आपके एक एक थैले के पीछे 11 रियाल हो गए। आदमी सोचता अरे फौरन जाओ उठा के लेके आओ, ला लिया 3 लाए 4 लाए जो भी लाए फायदा हुआ ना ऐसे, क्या बोलते ऑफर्स लगे रहते हैं बहुत सारा, 100 रियाल की चीज 10 रियाल में 3 दिन के लिए चाहिए तो आगे ले लीजिए, जिनको चाहिए फायदा गए उठा लिए सामने ले लिए। 10 दिनों का नेक अमल साल भर के जिंदगी भर के नेक अमल से ज्यादा अफजल है। तो 10 दिन भाई इंसान अरे नेक अमल का फायदा है छोड़ना नहीं पालो तो जिंदगी मरने से पहले वो कहते हैं ना आखिर में जो है हज करके चले जाएंगे, मरने से पहले तभी को पता चल गया कि फला फला साल की मौत आने वाली है तो मरने से पहले थोड़े नेक अमल करके तौबा अस्तग़फ़िरुल्लाह करके चले जाए। ऐसे नहीं होता, अक्लमंद वो होता है जो मौके से फायदा उठाता है, एक मौका दिया जाता है बस ये टाइम है आपके लिए, हाँ या ना लेना है या छोड़ना है, जाना है या नहीं जाना है मर्जी आपकी, जाना है मिल गया चले गए आप फायदा आपको हो गया। तो सबसे बड़ा फायदा यह है कि हमें जन्नत मिले,
और जन्नत के लिए नेक अमल नेकी जरूरी है। सबसे बड़ी कामयाबी यह है कि दोजख से हम बच जाएं, और उससे बचने के लिए नेकी जरूरी है, और नेकी के लिए एक अच्छा मौका हमारे सामने आ रहा है 10 दिन। क्या नेकियां करना है 10 दिन में? बहुत सारे नेकियां कर सकते हैं, कोई भी नेकी आप कर सकते हैं। तकबीरात, तकबीर पढ़ना, अल्लाह की बड़ाई बयान करना, दुरूद पढ़ना, नमाजें पढ़ना, कुरान की तिलावत करना, सदका खैरात करना, नसीहत करना, बीमार की तीमारदारी करना, जनाजों की जनाजों में शिरकत करना, कुरान की तिलावत करना, तौबा इस्तिगफार करना, दुआ करना, गरीबों की मिस्कीनों की मदद करना, ज़कात निकालना, सदका खैरात देना, अगर ज़कात का टाइम है तो तब सदका खैरात देना, रास्ते से तकलीफ दे चीज़ को हटाना, अच्छी बात करना, मुस्कुरा के किसी से मिलना, और माँ बाप की खैरियत लेना, उनकी खिदमत करना, और बीवी बच्चों को हक़ अदा करना, वगैरह वगैरह वगैरह, बहुत सारी लिस्ट है नेकियों की। ये 10 दिनों में कोई भी नेकी आप नहीं कर सकते हैं। इसी में मैं बताता चलूँ, रोज़े भी एक बहुत बड़ी नेकी है, वो भी आप कर सकते हैं। फर्स्ट से लेकर 9 तक भी रख सकते हैं आप। 10 तारीख 10 ज़िलहिज्जा ईद का दिन है, उस दिन रोज़ा रखना जायज़ नहीं है, हराम है रोज़ा रखना, उस दिन मालूम है आप। ईद के दिन तो रोज़ा नहीं रहेगा, मतलब 1 तारीख से 9 तारीख तक रोज़ा रख सकते हैं, कोई हरज नहीं। रोज़ा भी बहुत अच्छा है, नेक अमल है, उसमें अरफात का रोज़ा भी आ जाएगा और 9 ज़िलहिज्जा का। इसके अलावा हज है, बहुत बड़ा अमल है, जो हज करने जा रहे हैं वो तो माशाल्लाह उनको तो प्लस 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 फ़ायदे हैं। क्यों? क्योंकि वो 7 ज़िलहिज्जा से उनका मामला तकरीबन शुरू होता है हज का, तो 7, 8, 9, 10, 11, 12 भी हैं, लेकिन 10 दिनों के लिए कम ये 4 दिन तो वो माशाल्लाह एहराम और मीना, अरफात, मुज़दलिफा, उनको तो पूछिए मत माशाल्लाह। और जो उनके अलावा हैं वो भी बाकी के सारे नेक अमल घर बैठे कर सकते हैं, या अपनी जगह रहकर बहुत सारा नेक अमल कर सकते हैं, तो कीजिए नेक अमल। इसमें कोई शक नहीं है कि नेक अमल का बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। ये मौका है अच्छा, क्या पता, बल्कि देख क्या पता आइंदा ये 10 दिन हमें मिले नहीं। आप मैं जानते हैं आपकी जानने वालों में कितने लोग ऐसे थे जो लास्ट ज़िलहिज्जा इस ये ज़िलक़ादा के आखिरी ज़िलहिज्जा में थे, कोरोना या उसकी वजह से मौत उनकी हो गई, नहीं है वो कब्रों में चले गए ना। आप कितने लोगों को जानते हैं जो लास्ट एक ईयर में, पास्ट एक ईयर में दुनिया से चले गए? अरे 2 महीने में कितने लोगों की मौत हुई अभी, पिछले 3-4 महीनों में कितने आपके अपनों की गैरों की जो है मौत हुई है? क्या उनको 10 दिनों का ये 10 दिन मिले उनको? नहीं मिले। मुझे और आपको मिले, इंशाल्लाह मिलेंगे। मौके को गनीमत समझिए, फ़ायदा उठा लीजिए, बहुत बड़ा ऑफर है, बहुत बड़ा फ़ायदा है, हाथ से ना चला जाए। अल्लाह ताला मुझे और आपको मौके से फ़ायदा उठाने का तौफीक अता फरमाए। इन 10 दिनों की अहमियत को समझते हुए ज़्यादा ज़्यादा नेक अमल करने के अल्लाह सबको तौफीक दे। आमीन। वाखिर अलहमदिल्ला रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जाने से पहले कफारत मजलिस पढ़ लें। हमारा अगला दर्स, आखिरी दर्स जो हज का होगा, वो पीर के दिन बाद नमाज़ इशा होगा। और ये बात अपने साथियों को, मर्द अपने साथियों को बता दें कि औरतों के लिए जो मस्जिद है उसमें वो ना आए जुमा के दिन, ऊपर के हिस्से में ना जाए जुमा के दिन। जज़ाकुमुल्लाह खैर। कफारत मजलिस पढ़ लें। सुभानकल्लाहुम्मा बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका वा अतूबु इलैक।